हाँ जी मनीष मम्मी। तुम ना स्कूल नहीं जा रहे हो। स्कूल क्या करूँ जाके? मत मत स्कूल चलो। क्यों मैं स्कूल नहीं जाऊंगा? चलो चलो चलो। मैं स्कूल नहीं जाऊंगा मम्मी। ताजा दूध पी लो फिर चल जाना। नहीं मम्मी मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। ये लो दूध पी लो। नहीं पी लो दूध। नहीं मम्मी मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। दूध पी लो मम्मी। तुम्हारा गन्ने का मम्मी मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। अभी तुमको मम्मी बनाता हूँ।